Vivo V17 Pro है जिसमें स्पीकर और कैमरे का प्रॉब्लम है, मतलब फ़ोन ऑटोमेटिक रीबूट हो जाता है। तो हम लोग क्या करेंगे, इससे पहले फर्स्ट मोबाइल खोलेंगे अच्छे से तरीके से, और फ़ोन को खोलने के बाद इसमें क्योंकि IC रहता है, उस बैटरी में ही रहता है और कहीं जगह पे नहीं रहता, सिर्फ बैटरी में ही रहता है। इसके वजह से ये स्पीकर और कैमरा छोट पकड़ करता है, मतलब स्पीकर का आवाज़ सही तरीके से नहीं कर पाता है, आवाज़ कट कट के आवाज़ आता है, और प्लस इसका कैमरा फ़ोन बंद हो जाता है, मतलब ऑटोमेटिक। आप लोग मेरे वीडियो में बने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, क्योंकि ऐसा टेक्नोलॉजी हम लोग वीडियो लाते रहते हैं। और नेक्स्ट वीडियो को मिलते हैं। आप लोग को शॉर्ट वीडियो में समझ में नहीं आया हो तो आप लोग मेरे लॉन्ग वीडियो जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन के नीचे में लॉन्ग वीडियो भी